मेरी लड़की के अब्बा जान, कि सुनिए बात मेरी लड़की के अब्बा जान, खुद से भी उसका कद ऊंचा रखूंगा, कि सुनिए बात मेरी लड़की के अब्बा जान, खुद से भी उसका कद ऊंचा रखूंगा। और मेरे शायर होने का मतलब ये नहीं, मेरे शायर होने का मतलब ये नहीं, मैं आपकी बेटी को भूखा रखूंगा। मेरे शायर होने का मतलब ये नहीं, मैं आपकी बेटी को भूखा रखूंगा। इसी का मतलब ये होता है। एक गीत देखिए, पहली बार तो मैं पढ़ने की कोशिश कर रहा हूँ। मैं तुझसे प्यार जताने में हद कर दूंगा, मैं तुझसे प्यार निभाने में हद कर दूंगा, मैं तुझसे प्यार जताने में हद कर दूंगा, मैं तुझसे प्यार निभाने में हद कर दूंगा, सारे ही रंगों को बहला कर फुसला कर लाए हैं मुसव्विर रिश्वत एक एक को खिला कर, सारे ही रंगों को बहला कर फुसला कर लाए हैं मुसव्विर रिश्वत एक एक को खिला कर, रंग नए फिर से बनाने में हद कर दूंगा, तेरी तस्वीर सजाने में हद कर दूंगा, मैं तुझसे प्यार निभाने में हद कर दूंगा, मैं तुझसे प्यार जताने में हद कर दूंगा। मुझे खबर है कुछ नाजुक रिश्ते टूट गए, तेरी सारी खुशियां पल में ले लूट गए, मेरे गुलाब से कितने ही गुल रूठ गए, मैं तेरी दुनिया महकाने में हद कर दूंगा, मैं खुद को फूल बनाने में हद कर दूंगा, मैं तुझसे प्यार जताने में हद कर दूंगा, मैं तुझसे प्यार निभाने में हद कर दूंगा, ख्वाहिश तेरी मुझे तन्हाई से इश्क न हो, इस बीमार को कभी दवाई से इश्क न हो, ख्वाहिश तेरी मुझे तन्हाई से इश्क न हो, इस बीमार को कभी दवाई से इश्क न हो, ख्वाहिश मेरी तुझे रुसवाई से इश्क न हो, चारागर से लिखवाने में हद कर दूंगा, अपनी दवा तुझे बनाने में हद कर दूंगा, मैं तुझसे प्यार जताने में हद कर दूंगा, मैं तुझसे प्यार निभाने में हद कर दूंगा, पत्थर हो के मुझ में पिघलने को राजी हो, बनकर शाम शबों में ढलने को राजी हो, पत्थर हो के मुझ में पिघलने को राजी हो, बनकर शाम शबों में ढलने को राजी हो, हाथ पकड़ कर मेरा चलने को राजी हो, मैं तेरे दिल पर छाने में हद कर दूंगा, मैं खुशियां कमाने में हद कर दूंगा, मैं तुझसे प्यार जताने में हद कर दूंगा, मैं तुझसे प्यार निभाने में हद कर दूंगा। बहुत बहुत शुक्रिया। एक मुक्तक और देखिए हास्य का, उसके बाद अपने कवि पाठ को विराम देता हूँ। कि शांत जल से थे हम,
मोहब्बत मौज कर गई। शांत जल से थे हम, मोहब्बत मौज कर गई। इस पत्थर को जज बातों की फौज कर गई, और सुन और पढ़कर मेरा दीवान उसके कानों पर जू नहरेगी। पढ़कर मेरा दीवान उसके कानों पर जू नहरेगी। लेकिन पढ़कर पहली ही गजल उसकी सहेली पर पहुंच कर गई। लेकिन पढ़कर पहली ही गजल उसकी सहेली पर पहुंच कर गई। बहुत बहुत शुक्रिया आप सभी का।